हेलो किड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम मिलने जा रहे हैं जंगल के फनी जानवरों से। सुना है उनकी आवाजें बहुत मजेदार हैं, पैट्स। तो चलो शुरू करते हैं। लायन। मैं हूं जंगल का बादशाह, शेर। सुन मेरी आवाज, रार। क्या तुम भी शेर की तरह दहाड़ सकते हो? चलो करके दिखाओ। काओ, मू मू मू। मैं हूँ गाय, दूध वाली। मू मू मू। मैं मुंह करती हूँ जब भूख लगती है। मू मू मू। हेन। मैं हूँ मुर्गी, अंडे देने वाली। मेरी आवाज है बक बक बकाक। जब मैं भागती हूँ सब हंसने लगते हैं। ही मुर्गी। डॉग, बौ बौ। मैं हूँ वफादार दोस्त, कुत्ता। रात को घर की हिफाजत करता हूँ और दिन में सिर्फ टेल हिलाता हूँ, डॉगी। कैट, म्याऊ म्याऊ। मैं हूँ बिल्ली, साइलेंट और स्मार्ट। फिश मेरी फेवरेट है और सोना मेरा काम, कैटी। एलिफेंट, पू। मैं हूँ सबसे बड़ा हाथी। नाचता भी हूँ और ट्रम्पेट भी बजाता हूँ। देखो मेरी ट्रंक से पानी का शावर। शीप, बा बा। मैं हूँ भेड़, सॉफ्ट और फ्लफी। जब मैं छुपती हूँ तो सबको टिकल करती हूँ, शीप। हॉर्स, नहीं, मैं हूँ तेज दौड़ने वाला घोड़ा। चलो मेरे साथ एक हॉर्स रेस करते हैं, हॉर्स। डक, क्वैक क्वैक। मैं हूँ पानी की क्वीन, बतख। मैं तैरती हूँ और फनी फनी आवाजें करती हूँ, डक। वाओ, कितनी फनी थी ये जानवरों की आवाजें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो याद से लाइक और सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय।